अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फरीदा इकबाल और आप देख रहे हैं इंडियन देसी किचन। आज हम बताएंगे आपको नज़ले का नुस्खा। अगर ये नुस्खा आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। अब हम आपको बताते हैं किस तरह से बनता है। तो शुरू करते हैं इसको। सबसे पहले हमें गैस पर एक बर्तन रखना है, इसे गर्म करना है। इसमें हमें 1 गिलास पानी डालना है। अब हमें इसमें 1 चम्मच हल्दी डालनी है, जो घर की पिसी हुई होनी चाहिए हल्दी। और बाहर की हल्दी इतनी अच्छी नहीं होती, इसलिए घर की पिसी हुई है तो इसका पता है हमें बिल्कुल सही है, अच्छी है हल्दी ये। और ये भी ध्यान रखना है कि हल्दी ऐसी हो कि मिर्चों पिसी हुई नहीं होनी चाहिए, वरना मिर्चें लगेंगी इसे पीने में, इस चीज़ को, नुस्खे को। तो हमें यही ध्यान रखना है कि घर की पिसी हुई हल्दी हो। और अगर आपके पास कच्ची हल्दी हो तो आप उसे भी ले सकते हैं, उसे पीस कर डाल सकते हैं, छील कर पीस कर उसे डाल सकते हैं इसमें 1 चम्मच हल्दी। अब हमें इसे 7 मिनट तक पकने के लिए रख देना है, हल्की आंच पर 7 मिनट तक पकाना है इसको। ये नुस्खा उन लोगों के लिए है जिनके गले में खराश होती है, जिनके अंदर सीने में बलगम जमा हो गया है, कफ जमा हो गया है, वो निकल जाएगा इससे और गला हमारा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा खराशें हो जाती हैं, नज़ला होता है, उससे बहुत परेशानी रहती है, तब शुरू में नज़ला होता है हमें। तो ये आप नुस्खा पिएंगे जो हम आपको बता रहे हैं तो इससे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, आपका गला बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। आपकी सारी परेशानी गले की ठीक हो जाएंगी। जो भी खराश है, नज़ला है, बिल्कुल अच्छा हो जाएगा आपका गला इससे। एक बार इस नुस्खे को ट्राई ज़रूर करें। देखिए इसको पकते हुए 7 मिनट हो चुके हैं। 7 मिनट तक पकाना था हमें इसे। अब हमें गैस बंद कर देना है। अब ये गैस बंद करने के बाद में ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो हमें इसमें 4-5 बूंद इसमें नींबू की डालनी है हमें। आप सोच रहे होंगे कि नींबू से तो नज़ला होता है, कुछ लोगों को ये लगता है, लेकिन नींबू से नज़ला नहीं होता। ये इस नुस्खे में हम डाल रहे हैं। ये बहुत ही अच्छा नुस्खा तैयार हो रहा है आपके लिए। जो भी परेशानी है, गला अंदर से छिल गया है ऐसा लगता है, तो वो ठीक हो जाएगा। बिल्कुल सारी परेशानी गले की ठीक हो जाएंगी। इससे नज़ले का नुस्खा है ये। एक बार आप इसे बना कर देखें और पिएं। अब ये तैयार हो चुका है हमारा नुस्खा। अब हमें इसे 1 गिलास में करना है और गिलास में करने के बाद में इसे इस तरह से पीना है जैसे चाय पीते हैं। बिल्कुल ठंडा नहीं होना चाहिए, गर्म होना चाहिए। जिस तरह से हम चाय पीते हैं थोड़ी थोड़ी करके, उसी तरह से इसको भी पीना है। इसे जैसे पिएंगे आप तो उसी वक्त आपका गला ठीक होने लगेगा। आपको महसूस होगा कि हमारा गला ठीक हो रहा है और बलगम भी आपका जमा हुआ वो भी निकल जाएगा इससे। ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है, आप इसे बना कर देखें। आपके गले की सारी परेशानी दूर हो जाएगी, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। देखिए नुस्खा तैयार हो चुका है, बहुत ही अच्छा है। और इसे दिन में 3 बार पीना है, सुबह, दोपहर, शाम।